है 48 वोल्ट का इलेक्ट्रिक स्कूटी का चार्जर है जो बिल्कुल डेड हो गया था। यहाँ से आईसी बिल्कुल बरंट हो गई थी, प्रिंट भी जल गई, इसके यहाँ से ब्लास्ट हो गया था। तो हमने इसकी जगह एक अलग से एक सर्किट है वो लगाया है, इसमें असेंबल कर दिया। ये सर्किट है, इसी में ये डायोड लगा हुआ था जो मोसफेट है, मैंने इसमें से निकाल के हीट सिंक पे लगा दिया और उसके वायर यहाँ कर दिया इसको प्लस माइनस, और जो एक फीडबैक है उसको ये यहाँ पे दे दी सप्लाई। अब मैं इस पे सप्लाई में लगा देता हूँ, ये सप्लाई लगा दी, ये ऑन हो गया, फैन भी चल गया इसमें, ये फैन ऑन हो गया। अब इसको चार्जिंग पे लगा के चेक करते हैं बैटरी पे।